हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्नेहा टेक्निकल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए फिर से एक न्यू फ्री सर्टिफिकेट के साथ आई हूँ, जो कि है ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट सर्टिफिकेट। फ्रेंड्स, ये सर्टिफिकेट बिल्कुल फ्री है और यह सर्टिफिकेट वेरीफाइड है। आप इसे जब भी कोई कंप्यूटर से रिलेटेड जॉब्स के लिए अप्लाई करेंगे तो इस सर्टिफिकेट को यूज कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि इस सर्टिफिकेट को आप डाउनलोड किस प्रकार से करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने ब्राउजर में ओपन कर लेना है typing.com की वेबसाइट को। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से ओपन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली अपने गूगल क्रोम में टाइप करेंगे typing.com, तो ये वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा वेबसाइट का, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस वेबसाइट में फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने अपना यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट नहीं किया है, तो आपको सबसे पहले अपना यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे। यूजर आईडी पासवर्ड क्रिएट करने के लिए यहाँ पे आपको साइन अप नाउ का ऑप्शन मिलता है, आप कर्सर को उसके ऊपर ले जाएंगे। आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, टीचर साइन अप और स्टूडेंट साइन अप। अगर आप एक टीचर हो तो आप टीचर साइन अप पे क्लिक करोगे, अगर आप एक स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट साइन अप पे क्लिक करोगे। अगर आपने पहले से इस वेबसाइट में अपना पासवर्ड आईडी बना के रख लिया है, तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा। ऊपर में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं लॉगिन करने के, टीचर लॉगिन, स्टूडेंट लॉगिन। टीचर हो तो टीचर लॉगिन पे क्लिक करेंगे, स्टूडेंट है तो स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो मैं एक स्टूडेंट हूँ तो मैं स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक कर लेती हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करने के लिए चार ऑप्शन दिए जाते हैं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, क्लेवर और क्लासलिंक। उसके बाद आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी या फिर आपने जो भी यूजर नेम क्रिएट किया था उससे भी यहाँ लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम या फिर ईमेल आईडी डालना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे जो भी पासवर्ड क्रिएट किया था वो डालेंगे। कैप्चा फिल करके लॉगिन पे क्लिक करके सक्सेसफुली लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको गूगल के थ्रू लॉगिन करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन में गूगल वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आपको गेटिंग स्टार्टेड लिखा हुआ दिखेगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे टास्क दिए गए हैं, इन सारे टास्क को आपको कंप्लीट करना होगा, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको टास्क को कैसे कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे फर्स्ट वाला जो टास्क है, जो कि है JF एंड स्पेस, यहाँ पे आपको स्टार्ट का बटन दिखेगा, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे टास्क को स्टार्ट करने के लिए। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको एक टास्क को पूरा कंप्लीट करके दिखाती हूँ। तो आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने यहाँ पे एक वीडियो ओपन होकर आ जाती है। आप वीडियो को क्लिक करके देख भी सकते हैं कि आपको टास्क को कैसे कंप्लीट करना है। वीडियो देखने के बाद आप नीचे आएंगे, इसकी वीडियो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने टास्क आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे आपको जे टाइप करने के लिए बोल रहा है, तो आपको अपने कीबोर्ड से जे टाइप करना है। देख सकते हैं ये टाइप कर लिया है मैंने, इंटर कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे जैसे दिखा गया है वैसे वैसे आपको टाइप करते जाना है। तो चलिए यहाँ पे मैं सबसे पहले टाइप करते जाती हूँ। उसके बाद ये हो जाने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद F टाइप करने के लिए बोल रहा है, आप F टाइप करेंगे और इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे F टाइप करने के लिए बोल रहा है। जैसे जैसे आपको देखा जा रहा है वैसे वैसे आपको करते जाना है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जैसे कर रही हूँ, आपको सेम वैसे ही करना है। उसके बाद ये हो जाने के बाद आपको फिर से कंप्लीट करना है, सॉरी कंटिन्यू करना है। आप देख सकते हैं जैसे जैसे आप कंटिन्यू करते जाएंगे आपका लेसन का जो प्रोग्रेस है वो आगे बढ़ता जाएगा। यहाँ पे आपका टोटल लेसन का जो प्रोग्रेस है वो 11 है। यहाँ पे आपको टोटल 11 लेसन को कंप्लीट करना होगा। चलिए मैं जल्दी जल्दी आपको यहाँ पे कंप्लीट करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे इसे। उसके बाद फिर से हमारे पास ये टास्क आ गया, हम यहाँ पे जे टाइप कर देंगे। जैसे जैसे दिखा जा रहा है आपको वैसे वैसे टाइप करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने ये टास्क भी कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये वीडियो आ गया है। आप इसे चाहे तो इसे वीडियो को प्ले करके भी देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसकी वीडियो पे क्लिक कर देते हैं। करने के बाद यहाँ पे आपको ये टाइप करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको इस स्पेस बार को टाइप कर देना है और इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे जो ब्लैंक दिया गया है इसमें आपको यहाँ पे स्पेस करना है, जे टाइप करेंगे, स्पेस जे जैसे टाइप करते जाना है आपको। उसके बाद फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे वीडियो आया है, प्ले करके देख लेंगे। उसके बाद इसकी वीडियो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फिर से जे इंटर F स्पेस जे स्पेस टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे F स्पेस जे स्पेस F। उसके बाद फिर से देख सकते हैं ऐसा आएगा। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है, फिर से कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे। उसके बाद आपके सामने फिर से एक टास्क आएगा, देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऐसा टाइप का भी टास्क मिलेगा।
यहाँ पे आपको जे टाइप करना है, देख सकते हैं एफ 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 जे एफ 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 जे एफ एफ जे एफ टाइप करना है। उसके बाद देख सकते हैं ये कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पे आपको फिर से कंटिन्यू करना है। हम यहाँ पे प्रोग्रेस 7 में पहुँच गए हैं। जे टाइप करेंगे, उसके बाद फिर से स्पेस बार जे एफ, उसके बाद सॉरी एफ स्पेस, उसके बाद इंटर आ जाएगा, उसके बाद जे एफ स्पेस जे एफ, फिर इंटर जे स्पेस एफ स्पेस जे। देख सकते हैं कंप्लीट हो गया हमारा। उसके बाद फिर से हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद टास्क आ गया, इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से। तो हमने ये भी कंप्लीट कर लिया है। हम फिर से नीचे आएंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जल्दी से हम इसे भी टाइप कर लेते हैं, स्पेस फिर से हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे ये टास्क आ जाएगा, इसको भी हमें कंप्लीट करना है। उसके लिए हमें यहाँ पे जे टाइप करना है, एफ जे एफ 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 एफ। उसके बाद फिर से हम नीचे आएंगे और फिर से हम यहाँ पे कंटिन्यू कर लेंगे। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद फिर से हम इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से। फिर से नीचे आएंगे और फिर से हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपका जो एक बैच है, यानी आपका जो एक टास्क है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे 33 में टोटल 29 स्टार दिए गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप अगर दूसरा टास्क को कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कंटिन्यू टू यू आर एंड के कीज पे क्लिक करना है, तो आप दूसरे टास्क पे पहुंच जाएंगे। तो मैं आपको बस एग्जाम्पल के तौर पर ये बता रही थी। तो ये आपको ऐसे ही करके सारे टास्क को कंप्लीट करते जाना है। तो चलिए मैं पहले बैक कर लेती हूँ। बैक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस प्रकार का पेज खुल के आएगा। यहाँ पे फिर से आपको इसको क्लोज कर देना है। और इसी प्रकार आपको देख सकते हैं मैंने सारा पहला टास्क जो है कंप्लीट कर लिया है। इसी प्रकार आपको सारा टास्क को कंप्लीट करना है। देख सकते हैं मेरा पहला पूरा सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। आप इसी प्रकार सारे को कंप्लीट करिए, उसके बाद ही आप यहाँ पे सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आप इन सारे को टास्क को कंप्लीट करेंगे तो आपका क्या होगा, नॉलेज गेन होगा, साथ में आपको आपका टाइपिंग का भी प्रैक्टिस हो जाएगा। अगर आप सिर्फ सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप ऊपर ले जाएंगे, यहाँ पे आपको ऊपर में टेस्ट का ऑप्शन दिखेगा, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपका टाइम टेस्ट का ऑप्शन आ गया है। आप यहाँ पे कितने मिनट का टेस्ट का सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं। आपका यहाँ पे 1 मिनट का है, 3 मिनट का है, 5 मिनट का है। अगर आप इन तीनों में से किसी पे भी लेना चाहते हैं तो आप स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपके पास पेज टेस्ट भी मिलता है। आप कितने पेजेस का यहाँ पे टेस्ट देना चाहते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे आपका पहला पेज है 1 पेज टेस्ट। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टार्ट टेस्ट पे तो आपका जो टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स ये पेज के हिसाब से भी है और आपका टाइम के हिसाब से भी है। आपको दोनों में से जो भी सही लगे आप क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं आपको एग्जांपल के तौर पे फर्स्ट वाला जो है 1 मिनट का टेस्ट, हम इसके ऊपर स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करके मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे पूरा को टाइप करने के लिए आएगा। चलिए मैं बताती हूँ आपको कैसे करना है। पहला जैसे कि W, तो हमें यहाँ पे करना है कैप्स लॉक को ऑन कर लेना है। वाट लिखेंगे, कैप्स लॉक को ऑफ करेंगे। उसके बाद HAT स्पेस, फिर ऐसे टाइप करते जाएंगे सारे को स्पेस। आपको इसी प्रकार टाइप करना है। जहाँ पे कैपिटल है वहाँ पे आपको कैप्स लॉक ऑन कर लेना है, जहाँ पे आपका स्मॉल वहाँ पे आपको कैप्स लॉक को ऑफ कर देना है। यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लगा लेंगे, सॉरी। उसके बाद हमें यहाँ पे जैसे जैसे दिखा गया है वैसे वैसे टाइप करते जाना जल्दी जल्दी, क्योंकि ये 1 मिनट का टेस्ट है हमारा।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरा 1 मिनट का टेस्ट जो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब आपको प्रिंट सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ गया है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका सर्टिफिकेट सक्सेसफुली यहाँ पे डाउनलोड होने के लिए आ जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, आप क्लिक करके यहाँ से अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जहाँ भी सेव करना है आप उस सर्टिफिकेट को सेव कर लेंगे। उसके बाद अगर आप चाहें तो आप यहाँ से डायरेक्टली सर्टिफिकेट को प्रिंट भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कैसे किस तरीके से हमने बहुत ही आसानी से फ्री टाइपिंग टेस्ट कोर्स के साथ यहाँ पे हमने सर्टिफिकेट को डाउनलोड किया। आप इसमें बहुत अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी टाइपिंग की। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके की वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी अगली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।